إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة فقال تعالى يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. آج شعبان کی 12 تاریخ ہے. پچھلے جمعے میں نے شعبان کے مہینے کی فضیلت کا ذکر کیا تھا اور اس حوالے سے یہ بات بیان کی تھی کہ اس مہینے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ روزے رکھا کرتے تھے. شعبان کے اس مہینے میں ہمارے معاشرے میں جو اعمال پائے جاتے ہیں ان کا اختصار کے ساتھ میں آج ذکر کروں گا انشاءاللہ. یوں تو ہر سال شعبان کے مہینے میں اس تعلق سے خطبہ ہوتا ہے لیکن ایک سال کا عرصہ خاصا ہوتا ہے کہ لوگوں کے ذہنوں سے بہت سی باتیں نکل جاتی ہیں اور دین کی باتیں عام طور پر لوگ کم ہی یاد رکھتے ہیں مگر اللہ جسے توفیق دے. شعبان کے اس مہینے میں ایک تو شب برات کے نام سے ایک رات مشہور ہے جو 15ویں رات ہوتی ہے, یعنی 14 اور 15 تاریخ کی درمیانی رات کو عوام میں شب برات کہا جاتا ہے. اسی طرح اس کے اگلے دن یعنی 15 شعبان کو روزہ رکھنے کا ایک عام معمول ہے اور اس کا اہتمام اس انداز میں ہوتا ہے کہ جیسے مانو کہ رمضان آ گیا ہے, یعنی مساجد سے سحری کے اوقات کا اعلان, پھر بازار میں افطار کا جو سامان بکتا ہے رمضان کے مہینے میں وہ شعبان کی 15 تاریخ کو بھی آپ کو نظر آئے گا کہ اس طرح کا سامان کھانے پینے کا بکتا ہے. مختصر یہ کہ روزے کی بڑی اہمیت ہوتی ہے اور بہت اہمیت بیان بھی کی جاتی ہے. اس کے علاوہ عوام میں یہ بھی مشہور ہے کہ شعبان کی 15ویں رات کو ہمارے مردوں کی روحیں گھر پر آتی ہیں, تو اسی لیے لوگ اہتمام کرتے ہیں گھر کی صفائی ستھرائی کا اور شام ہی سے یعنی مغرب کے پہلے سے ہی گھروں میں بڑا اہتمام ہوتا ہے. اچھے صاف ستھرے
कपड़े पहनने का अहतमाम, घर की सफाई का अहतमाम, ख्वातीन भी बड़े अहतमाम से तैयारी करती हैं। जो साल भर तक सिर्फ अजान होते हुए दुपट्टा ओढ़ लेती हैं, नमाज नहीं पढ़ती। देखा होगा घरों में कि औरत अगर लेटी है और अजान की आवाज़ आ गई तो उठ के बैठ गई। मर्दों का हाल भी ये है कि अजान हुई तो उठ के बैठ गए, अजान ख़त्म हुई तो फिर लेट गए, और यही हाल औरतों का है। हद से हद इतना एहतराम है अजान का कि साहब वो सर पे दुपट्टा रख लिया। तो ये हमारे यहाँ की सूरत हाल है। लेकिन शाबान की 15वीं रात में बहुत ख़ास अहतमाम होता है, बड़ी नवाफिल की तैयारी है और घर में अच्छे खानों का अहतमाम है, खुसूसन हलवा वगैरह बनाया जाता है। यानी उसे एक त्यौहार के तौर पर लोग मनाते हैं। इसी तरह और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। शाबान की 15वीं रात को ख़ास तौर पर कब्रिस्तानों में जाने का रिवाज है और कब्रिस्तान की इंतज़ामिया भी उसके लिए एहतमाम करती हैं। वहाँ रोशनी का इंतज़ाम है, सर्दी का मौसम है तो चाय का इंतज़ाम है, गर्मी का मौसम है तो ठंडे पानी का इंतज़ाम है कि लोग रात को आएंगे तो प्यास लगेगी तो पानी पी लें, सर्दी का मौसम है तो चाय ले लें। कुछ लोग अपनी तरफ से चाय का एहतमाम करते हैं कि साहब बड़ा सवाब मिलेगा ज़ायरीन कुबूर को चाय पिलाने का। तो ये सब चीज़ें होती हैं हमारे माशरे में और आप लोग जानते हैं। लेकिन हमें चाहिए कि इन सारे कामों को हम खैरुल कुरून में तलाश करें। खैरुल कुरून से मुराद है बेहतरीन ज़माने, जिन ज़मानों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन करार दिया है। फरमाया कि खैरुन नास करनी थुम्मल्लदीन यलूनहुम। सबसे बेहतरीन लोग मेरे ज़माने के लोग हैं, फिर उनके बाद वाले, फिर उनके बाद वाले। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन ज़मानों का ज़िक्र किया कि सबसे बेहतरीन लोग मेरे ज़माने के लोग हैं। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो मुसलमान थे उनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन लोग करार दिया कि मेरे ज़माने के लोग सबसे बेहतर हैं। फिर उनके बाद वाले लोग यानी सहाबा के शागिर्द ताबईन और फिर उनके शागिर्द तबे ताबईन। तो तीन ज़मानों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन ज़माने बताया है। इससे ये बात भी मालूम होती है कि उन तीन ज़मानों में इस्लाम दीन अपनी असल और खालिस सूरत में मौजूद था, मौजूद आज भी है। असल दीन क़यामत तक मौजूद रहेगा, वो मिटेगा नहीं। लेकिन लोगों ने दीन के नाम पर बहुत सारी चीज़ों को दीन में ऐड कर लिया है, जोड़ लिया है, और उन कामों को दीन के नाम पर लोगों के दरमियान फैलाया जाता है। और बाज़ काम तो ऐसे हैं कि जिन्हें बाकायदा मस्जिदों से, मस्जिद के मिंबरों से फैलाया जाता है। आवाम तो आवाम है, वो सुनते हैं कि मौलाना साहब बयान फरमा रहे हैं, इतने बड़े मुफ्ती साहब बयान फरमा रहे हैं, इतनी उम्दा पगड़ी बांधे हुए वो बयान फरमा रहे हैं, लंबी दाढ़ी वाले बयान फरमा रहे हैं। तो आम आदमी तो सोचता है कि जो बयान फरमा रहे हैं वो सही है। लेकिन मेरे भाइयों, कुछ आपकी भी जिम्मेदारी है। आपको खाली सुनना ही नहीं है, कुछ अपनी ज़िम्मेदारी को भी महसूस करना है। और वो ज़िम्मेदारी ये है कि जो कुछ सुन रहे हैं उसकी मालूमात भी कीजिए, अच्छे अंदाज में अदब के साथ उलमा से पूछिए कि जो कुछ आपने बयान फरमाया है उसकी दलील क्या है। दलील पूछना उलमा से ये बेअदबी नहीं है, कुछ लोग इसे बेअदबी समझते हैं, लेकिन उसका ढंग अच्छा होना चाहिए।
अच्छे अखलाक के साथ आप मालूम करें, अच्छे अल्फाज के साथ आप गुफ्तगू करें, आलिम का एहतराम मलहूज रखते हुए उससे गुफ्तगू करें। ये नहीं कि अगर आपकी मालूमात है और आपकी मालूमात के ख़िलाफ़ किसी आलिम ने कोई बात बयान कर दी है तो आप उसकी पगड़ी उछाल दें मजमे में, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि अच्छे अंदाज में आप मालूम करें। ये आपकी सबकी मेरी जिम्मेदारी है कि दीन के नाम पर जो बात भी आपके कान में पड़ती है उसके बारे में मालूमात कीजिए, पूछिए, और पूछने से इल्म बढ़ता है, इल्म में इजाफा होता है, आदमी हकीकत और सच्चाई तक पहुंच जाता है। तो जो काम शाबान के महीने में हो रहे हैं उनकी जांच पड़ताल करनी चाहिए कि आए ये काम वाकई शरीयत में हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा और उनके बाद वाले लोगों ने किए हैं या नहीं, ये मालूम करना चाहिए। जाहिर है अगर ये नेकियां हैं जो काम हो रहे हैं और दीन के काम हैं तो इनका उस ज़माने में पाया जाना ज़रूरी है। आप इस बात को इस अंदाज में भी समझ सकते हैं कि वो ज़माने किसी भी अमल को परखने के लिए कसौटी हैं। उस कसौटी पर परखिए कि जो अमल हो रहा है ये उस ज़माने में था कि नहीं, वो लोग भी ये अमल करते थे या नहीं, वो लोग इस अमल से वाकिफ थे या नहीं। अगर सहाबा कराम की जमात मजमूई तौर पर किसी अमल से नावाकिफ है तो जान लेना चाहिए कि वो अमल दीन का अमल नहीं है, वो दीनी काम हो ही नहीं सकता जिसे सहाबा की अक्सरियत न जानती हो। किसी एक दो सहाबी से कोई काम छुपा रह जाए, मख्फी रह जाए तो कोई मसला नहीं है, लेकिन सहाबा की पूरी जमात किसी मसले को ना जानती हो, किसी अमल से वाकिफ ना हो, तो वो कैसे दुरुस्त हो सकता है? या तो हम ये कहें कि हम उनसे बड़े दीनदार हैं, और ये मुमकिन नहीं है। ऐसा दावा कोई भी करेगा तो वो फिर समझ लीजिए गुमराही का शिकार है। जो ये दावा करे कि हम सहाबा से ज़्यादा दीनदार हैं, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुफका जो आपके साथी थे उनसे ज़्यादा दीनदार हैं, खुलफाए राशिदीन से ज़्यादा दीन जानने वाले हैं, वो आदमी गया काम से, वो गुमराही में चला गया। तो अब देखना ही चाहिए कि शाबान की ये रात शबे बरात, हदीसों में कहीं इसका जिक्र है, मैं ये बात बराबर बयान करता रहा हूँ और आज भी अर्ज़ कर रहा हूँ कि शबे बरात के नाम से किसी हदीस में किसी रात का जिक्र नहीं है। शब फारसी का लफ्ज़ है, बरात अरबी का लफ्ज़ है, और ये दोनों अल्फाज किसी हदीस में जमा नहीं हो सकते। 13-14 हदीसें ऐसी हैं कुतुब अहादीस में जिनमें इस रात का जिक्र आया है, लैलतुम मिन निस्फ शाबान, शाबान की 15वीं रात। किसी हदीस में शबे बरात का लफ्ज़ नहीं है, और ये बात बड़ी ज़िम्मेदारी से अर्ज़ कर रहा हूँ, और आपको खुली छूट है किसी आलिम से जाकर सवाल करें कि मौलाना साहब ये बताइए कि लफ्ज़ शबे बरात किस हदीस में आया है। ये जो रात दिन शबे बरात पोस्टर निकल रहे हैं, शबे बरात की फजीलत और शबे बरात का ये और शबे बरात का वो, ये दोनों लफ्ज़ किसी हदीस में हैं? मालूम कीजिए, लैलतुम मिन निस्फ शाबान के अल्फाज हैं, शाबान की 15वीं रात। तो एक बात तो ये हो गई, ये किसने ईजाद किया है, ये अल्फाज कहाँ से आए हैं? तो बाद उलमा ने इस बात को लिखा है कि ये रवाफिज और शियों की ईजाद हैं, ये अल्फाज ये ईरान से आए हैं, ये दीन से इनको अख़ज़ नहीं किया गया है।
और उनके इमाम गायब की पैदाइश की रात है, इसलिए उन्होंने इस रात को त्यौहार बना लिया। और अहले सुन्नत भी मुतासिर हो गए और वो भी उनके झांसे में आ गए और दूसरे अंदाज में इस रात को त्यौहार समझ लिया। तो ये रात त्यौहार की रात नहीं है। मुसलमानों के सारे त्यौहार दिन में होते हैं, रात में नहीं। रात में अगर कोई रात है तो लैलतुल कद्र है, जिसका जिक्र अल्लाह की किताब में भी है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में भी है। तो एक बात तो ये हुई। दूसरी बात ये है कि इस रात की फजीलत में जो अहादीस बयान की जाती है, मैंने इसके 13-14 हदीसें हैं और उनकी पूरी तफसीलात मौजूद है, जो साहब चाहें जानना वो जान सकते हैं। हर हदीस की मुकम्मल सनद और उसके रावियों पर बहस मौजूद है। एक हदीस भी सनद सही के साथ साबित नहीं, एक हदीस। फजीलत भी साबित नहीं हो रही है। बाज़ उलमाए कराम ने इस हद तक बयान कर दिया है कि अगर कोई चाहे तो रात को इनफरादी तौर पर अपने घर में इबादत कर ले, कुछ नवाफिल पढ़ ले। इतना ज़रूर बाद उलमा ने लिखा है, लेकिन किसी भी हदीस में इबादत की कोई कैफियत बयान नहीं हुई कि आप कितनी रकात पढ़ें कितनी ना पढ़ें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लैलतुल कद्र के बारे में फरमाया, बुखारी मुस्लिम की हदीस है कि मन काम लैलतुल कद्र ईमानम व इहतिसाबन गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बिह। तुम में से जो शख्स भी लैलतुल कद्र में क़याम करेगा, नवाफिल पढ़ेगा, अल्लाह उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। तो लैलतुल कद्र कब होती है? वो रमज़ान में होती है। इसे भी बाद लोग शबे कद्र कहते हैं। 15वीं शाबान की रात को भी बाद लोग शबे कद्र कहते हैं। मेरे भाइयों, ये शबे कद्र नहीं है। शबे कद्र रमज़ान में होती है, जिसका जिक्र अल्लाह ने अपनी किताब में किया है और दो मकामात पर किया है। एक तो मुस्तकिल सूरत नाजिल फरमाई है, सूरह कद्र पारे अम में है, 30वें पारे में, इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल कद्र। और सूरह दुखान के इब्तिदा में है, इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल मुबारक। इस रात को, यानी कौन सी रात? रमज़ान में जो आती है उसे कद्र वाली रात भी कहा है और बरकत वाली रात भी कहा है। और क़ुरान ही ये फैसला करता है कि वो रात रमज़ान में है, किसी और महीने में नहीं है। क्यों? कि इन दोनों आयतों में कहा है कि हमने क़ुरान करीम को कद्र वाली रात में नाजिल किया और हमने क़ुरान करीम को बाबरकत रात में नाजिल किया। और क़ुरान मजीद एक मकाम पर कहता है, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरान। हमने क़ुरान करीम को रमज़ान में नाजिल किया। रमज़ान का महीना वो महीना है जिसमें क़ुरान नाजिल किया गया। तो क़ुरान रमज़ान में नाजिल हुआ, क़ुरान लैलतुल क़द्र में नाजिल हुआ, क़ुरान बाबरकत रात में नाजिल हुआ। मालूम हुआ कि वो रात रमज़ान में है, न कि शाबान में। क़ुरान करीम से मसला वाज़ेह है। और सारे ही मुफस्सिरीन ने, बशमूल मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी देवबंद के बहुत बड़े आलिम थे, मारिफुल क़ुरान के नाम से उनकी तफसीर है 8 जिल्दों में, वहाँ से भी मैंने उसका मुताला किया है। और सूरह दुखान की तफसीर में बड़ी वजाहत से उन्होंने लिखा है कि इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल मुबारक से मुराद शाबान की 15वीं रात नहीं है, ये रमज़ान में आती है, लैलतुल कद्र है ये। उसका हवाला भी दिया जा सकता है, वैसे आप चाहेंगे उसका हवाला मिल जाएगा इंशाअल्लाह। तो मेरे भाइयों, ये रात जो आने वाली रात है, जिसकी बड़ी धूमधाम है, इसकी ये लैलतुल कद्र नहीं है और नहीं किसी सही हदीस में इसकी कोई ख़ास फजीलत है। अब इसी तरह 15 शाबान का रोज़ा, अकेला रोज़ा, खसूसी रोज़ा, उसका भी सबूत नहीं है। इब्ने माजा में एक हदीस है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निस्बत की गई है, हज़रत अली से वो रिवायत है कि
قومو لیلہا وصومو نہارہا, رات کو قیام کرو صبح کو روزہ رکھو. سارے محدثین کے اتفاق یہ حدیث گھڑی ہوئی ہے, موضوع روایت ہے اور اس کی تفصیلات کتابوں میں موجود ہیں. اس بنیاد پر شعبان کی 15 تاریخ کا خاص روزہ ثابت نہیں ہے. کوئی آدمی مہینے کے 3 روزے رکھتا ہے, معمول ہے اس کا ایام بید کے 13, 14, 15 وہ رکھے, کوئی حرج نہیں ہے. کوئی آدمی شعبان میں اکثر روزے رکھ رہا ہے, وہ رکھتے رکھتے 15 تک پہنچ گیا, کوئی حرج نہیں ہے. لیکن نہ پہلے کوئی روزہ رکھا ہے نہ بعد میں کوئی روزہ رکھنے کا ارادہ ہے, صرف 15 کا روزہ رکھنا اور اس کا خاص اہتمام کرنا یہ حدیثوں سے ثابت نہیں. تو یہ مسئلہ بھی واضح ہوا. رات میں قبرستان جانے کا مسئلہ, میرے بھائیوں اور نوجوانوں, اللہ سے ڈرو, اللہ کا تقوی اختیار کرو. اور یہ شعبان کی 15ویں رات میں قبرستان جانے کے نام پر جو ہنگامہ آرائی ہوتی ہے اس سے بچو. ماحول کا بھی لحاظ رکھو, اپنی جان اور مال کی حفاظت کرو, اپنے آپ کو ہلاکت اور بربادی کے راستے پر مت ڈالو, بچو, بچاؤ اپنے آپ کو. دینی اعتبار سے بھی گمراہی سے بچاؤ اور دنیاوی اعتبار سے بھی آپ کسی مصیبت میں نہ پڑو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث میں یہ ثابت ہی نہیں ہے کہ آپ شعبان کی 15ویں رات میں قبرستان گئے ہوں, کسی ایک صحابی سے ثابت نہیں ہے, کسی ایک صحابی سے. عام طور پر آپ قبرستان جائیں اور جہاں آپ کے آبا و اجداد مدفون ہیں ان کے لیے دعا کریں, مغفرت کی دعا, یہ درست ہے, بلکہ مستحب ہے یہ کہ کبھی کبھی آدمی قبرستان جایا کرے. اس کے 2 فائدے ہیں. ایک فائدہ یہ ہے کہ خود آدمی کو موت یاد آتی ہے, اور جب ہم میں سے کسی کو بھی موت یاد آئے گی تو آدمی گناہوں سے بچنے کی کوشش کرے گا, یہ فائدہ ہے اس کا. دوسرا ہے, وہاں جو لوگ مدفون ہیں ان کے لیے دعائے مغفرت کرنا, جسے عرف عام میں فاتحہ کہتے ہیں. یہ بھی میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, فاتحہ کا کوئی کانسیپٹ قبرستان میں نہیں ہے. ہاں, دعائے مغفرت ہے, قبر والوں کے لیے دعائے مغفرت کرنی چاہیے, مغفرت کی دعا. اب شعبان کی 15ویں رات میں لوگ مثلا نظام الدین جا رہے ہیں, قطب جا رہے ہیں, کہیں اور کسی اور مزار پہ جا رہے ہیں جہاں رونقیں لگی ہیں, وہاں کون اس میت کے لیے دعا کرتا ہے؟ یہ جو مشہور مزارات ہیں ان پر جو آدمی جاتا ہے وہ ان کے لیے دعا کرنے نہیں جاتا. کیوں؟ وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ تو بخشے بخشائے ہیں, بلکہ یہ تو جنت کے مالک ہیں, یہ ہمیں بخشوائیں گے, یہ ہمیں اولاد دلائیں گے یا دیں گے. اسے تو توفیق ہی نہیں ہوتی ان کے لیے دعا مغفرت کرنے کی. کوئی نظام الدین جائے, کو کسی کو یہ توفیق نہیں ہوتی کہ وہ حضرت نظام الدین کے لیے مغفرت کی دعا کرے. وہ بھی تو محتاج ہیں ہماری دعاؤں کے, یا نہیں ہیں؟ اگر ان کو ہم نے معصوم سمجھ لیا ہے تو یہ اور الگ گمراہی ہے. وہ گناہوں سے پاک تھے یہ سمجھ لیا ہے تو یہ گمراہی ہے. ہم میں سے گناہوں سے کوئی پاک نہیں ہے, کوئی معصوم نہیں ہے, چھوٹے بڑے سب کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. ان کے لیے ہم اللہ سے اپنی زندگی میں بھی معافی مانگیں اور مرنے کے بعد بھی ہمارے عزیز و اقارب ہمارے لیے دعا کریں. یہ ساری چیزیں قرآن کریم میں اور احادیث میں موجود ہیں. تو آپ کبھی بھی کسی بھی دن قبرستان جائیں, اپنے عزیز و اقارب کے لیے دعا کریں, یہ مسنون عمل ہے.
सहाबा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। मुस्लिम शरीफ में एक हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात से पहले एक रात कब्रिस्तान गए थे बकी, जो मदीने का कब्रिस्तान है, जिसमें ये जिक्र है कि अम्मा आयशा आपके पीछे गई। उस हदीस में बहुत तफसील के साथ वो हदीस मौजूद है, मुस्लिम शरीफ में इस रात का जिक्र नहीं है या किसी भी रात का तायुन नहीं है, कौन सी रात थी वो, किस महीने की रात थी, किस तारीख की रात थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्रील ने अल्लाह का पैगाम दिया कि जाकर अहले बकी के लिए दुआ फरमाइए, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को उठे और इस तरह से कि बीवी को भी उठने का अंदाज़ा ना हो पाए, आयशा की आँख ना खुल जाए, लेकिन वो जाग रही थी, सिर्फ आंखें पीछे लेटी हुई थी। जब आप चले गए तो आपके पीछे गई, वापसी हुई तो पहले घर आ गई। ये वाकया मुस्लिम शरीफ में है लेकिन इस रात से मुतालिक नहीं है। इस रात से मुतालिक जो वाकया तिर्मिज़ी शरीफ में आता है वो सनदन बहुत कमज़ोर है, वो रिवायत बहुत कमज़ोर है, और इसकी तफसील मैं पहले भी बयान कर चुका हूँ, और जिसको देखना हो तिर्मिज़ी ही में देख ले, वो मालूम हो जाएगा। कितमान हक एक इस्तिलाह है, कितमान हक, कितमान हक का माना है हक को छुपाना। ये बहुत बड़ा जुर्म है, हक बात को, सच बात को छुपा लेना, ये बहुत बड़ा जुर्म है। कुरान करीम में ऐसे शख्स पर लानत की गई है, और आप जान लीजिए लानत बहुत बड़ी फिटकार है, इसलिए रोका गया है कि जल्दबाजी में किसी पे लानत मत करो। लेकिन हक को छुपाने वालों पर लानत की गई है, कुरान मजीद में लानत की गई है। अब तिर्मिज़ी से वो हदीस बयान की जाएगी, लेकिन उस हदीस की जो तफसील इमाम तिर्मिज़ी ने बयान की है उसकी सनद के बारे में उसे बयान नहीं करते। तो ये कितमान हक हुआ कि नहीं, हक को छुपाना हुआ कि नहीं। भाई जो हदीस आप बयान कर रहे हैं उसकी पोजीशन भी बयान करें कि यह हदीस कैसी है, ये सनदन सही है, मतनन सही है या ज़ईफ रिवायत है, इसको बयान करें, वादे करें लोगों के सामने, लेकिन ऐसा नहीं होता। तो मेरे भाइयों और नौजवानों, ख़ास तौर पर नौजवानों से गुजारिश है, मत निकलें अपने घर से, बाइकों से, स्कूटियों से न जाएं कहीं भी, अपने घर में रहें, पंज वक्ता नमाजों की पाबंदी करें, यानी जिस दिन ये शबे बरात के नाम से त्यौहार होता है उस दिन सुबह की, सुबह से लेकर असर तक कोई नमाज नहीं पढ़ी और मगरिब से तैयार बैठा है मस्जिद में, और नफिल पे नफिल, नफिल पे नफिल, सौ सौ रकात पढ़नी, दबा दब उठ उठक बैठक कर रहा है कि किसी तरह सौ का आदत पूरा हो जाए। किसने बताया है, कहाँ से आया है ये अमल, क्या सबूत है इसका? पांच वक्त की नमाज पढ़ लो, इशा की नमाज जमात से पढ़ो और उठकर फजर जमात से पढ़ लो, पूरी रात कयाम करने का सवाब है। अल्लाह अकबर, अल्लाह कितना बड़ा करीम है कि बंदा इशा की नमाज जमात से पढ़कर सो जाए और सुबह उठकर फजर की नमाज जमात से पढ़ ले तो पूरी रात उसको नवाफिल पढ़ने का अजर मिलता है। तो फराइज पढ़ो, नवाफिल का सवाब भी मिल जाएगा। ये रात भर मारे मारे फिरने से कोई सवाब नहीं मिलेगा, ये अजाब है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा हम सब के लिए नमूना है, आइडियल है, हम उसको अपने सामने रखें। जो काम नबी ने किया है, करने को बताया है, सिखाया है उम्मत को, उसको करें। बिदात से बचें, आपने फरमाया मन अहदस फी अमरिना हाजा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्द, जिसने हमारे इस दीन में अपनी तरफ से कोई बात ईजाद की उस पर हमारी मुहर नहीं है, हमारी इजाज़त नहीं है, वो काबिल रद्द है।
रद्दी की टोकरी में फेंकने के लायक वो अमल है, उसका कोई अजर नहीं है। तो बचें बिदात से, खुराफात से, शिरकियात से। रूहें आती हैं, कभी देखा किसी ने रूहों को आते हुए? तजर्बा कर ले लोग, खाना बना के रखें, खुद हाथ न लगाएं उसको, सारी रात बैठे रहें लेकर, अगर एक ज़र्रा भी खाने का कम हो जाए, करो तजर्बा। अब्बा और अम्मा और दादी और दादा और नाना नानी की रूहें घर पे आ रही हैं और उनके लिए खानों का एहतमाम हो रहा है, रख के बैठ जाओ, सारी रात दस्तरखान पर बैठे रहो, देखो उसमें से एक इतना सा भी कम होता है, एक रोटी का एक लुकमा भी कम होता है, कुछ नहीं, सब फजूल है। रूहें कब आएंगी? कयामत के दिन आएंगी। वमिन वराइहिम बरज़खुन इला यौम युबअसून, अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया कि ये जो रूहें कब्ज कर ली जाती हैं, इन्हें अल्लाह कयामत के दिन लौटाएगा। कयामत से पहले कोई रूह दुनिया में नहीं आती है। हदीसों में है कि शुहदा तमन्ना करेंगे अल्लाह की जनाब में, अल्लाह हमें फिर भेज दे दुनिया में, फिर तेरे दीन के लिए अपनी जान को हम कुर्बान करेंगे, और बार बार तो हमें भेजता रहे, लेकिन कानून है अल्लाह का नहीं, अब आ गए हो तो कयामत के दिन ही लौटाई जाएगी रूह। तो कोई किसी की रूह नहीं आती है। कभी किसी ने मुलाकात की हो, अब्बा गुजर गए, अम्मा गुजर गई, कभी आए हों, ख्वाब में नजर आ जाए, वो एक अलग मसला है, लेकिन वैसे किसी की रूह को आते हुए किसी ने महसूस किया हो, ऐसा कुछ नहीं है। तो मेरे भाइयों, अल्लाह ताला से डरना चाहिए, बिदात से बचें, खुराफात से बचें। अब लोग पूछें जी हलवे को आप क्यों खराब कहते हैं, बिदत कहते हैं, हलवे में कौन सी बुराई है, उसमें तो सारी चीज़ें हलाल पड़ती हैं। हाँ बिल्कुल सही है, हलवे में तमाम अशिया हलाल हैं, सूजी हलाल है, घी हलाल है, चीनी हलाल, सब कुछ हलाल है। रोज़ खाइए आप हलवा, लेकिन उसको इबादत मत समझिए, मसला समझ लीजिए फ़र्क। जिसको हम बिदात कहते हैं वो हलवा है जो इबादत और दीन और सवाब की नीयत से बनाया जाए, वो हलवा गलत है। आप रोज़ाना नाश्ते में हलवा खाइए, कौन आपको मना करता है? और कितने घरों में रोज़ बनता है, अक्सर बनता है, आप शाम को खाएं, सुबह को खाएं, कभी भी खाइए हलवा, शीरीनी खाइए, कुछ भी खाइए आप, जो हलाल चीज़ें हैं, लेकिन उसको इबादत मत समझिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको दीन की सही समझ अता फरमाए, बिदात व खुराफात से अल्लाह ताला हमारी हिफाज़त फरमाए। अकुल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहू कान